अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जनाब सीन कुछ ऐसे है कि आज मैं अपने एक फ्रेंड के साथ, वो मुझे लेकर आया है, मेरा फ्रेंड मुझे लेकर आया है। हारा में एक रेस्टोरेंट है ज़ैतून, ओके, ज़ैतून इंडियन कुज़ाइन नाम से ये रेस्टोरेंट है। और इस रेस्टोरेंट में मुझे आज वो बुफे खिलाने लाए हैं। सीन ऐसे है कि इन्होंने बुफे जो है वो आज स्टार्ट किया है, तो आज इनका फर्स्ट डे है। तो देखते हैं कि इनके बुफे में कौन कौन सी डिशेज हैं। आपको एक मजे की चीज बताऊं, वो ये है कि इनकी जो प्राइस है वो बहुत रीजनेबल है। आप बिलीव नहीं करेंगे, जस्ट 29 रियाल। जी हाँ, जस्ट 29 रियाल में आपको माशाल्लाह से बहुत सी डिशेज मिलेंगी खाने की। स्वीट इनकी मैंने सुना हुआ है, खाया आज तक नहीं है, आज टेस्ट करूंगा और आपको दिखाऊंगा। बच्चों की जो है वो अंडर 5 ईयर्स फ्री है, 5 to 10 ईयर्स जो है वो 19 रियाल में है। तो जनाब प्राइस तो आपको बता दिया है, बाकी खाने का रिव्यू मैं आपको अंदर जाके दूंगा और एटमॉस्फेयर भी आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और सपोर्ट कीजिएगा मुझे, ठीक है? तो चले करते हैं वीडियो को स्टार्ट। I'm a regular visitor here, so I'm enjoying. Price is very reasonable. Okay. It's like great quality in very less price. अच्छा है, टेस्ट और क्या मतलब हम लोग सुने थे तो आज हम देख लीजिए। अच्छा है, क्वालिटी अच्छी है, माशाल्लाह टेस्ट अच्छी है। चाइनीज मोस्टली ट्राई करते हैं एक्चुअली, बट फर्स्ट टाइम ट्राई करें, अच्छा है। Everything is nice. You know, in particular, we are preparing a fish barbecue. I just wanted to tell them that go, come, enjoy, and have a blast and a good food in a very reasonable price. Definitely, everyone has to visit to experience it. Okay. Only when you experience it, you will be able to see the difference. Okay. Thank you. Alhamdulillah.
बहुत मज़ा आया खाना खाने में, बिरयानी बहुत टेस्टी। और ये जो बंजारा कबाब है ये देखिए ज़रा भाई, ये सब पे नंबर लेगा सीरियसली, बहुत ही, और स्पेशली सॉसेस के साथ बहुत ज़्यादा टेस्ट दे रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है खाने का। तो आप लोगों को मैं रेकमेंड करूँगा कि यहाँ पे अगर आप आएँ तो बंजारा कबाब लाजमी ट्राई करें, बहुत मज़े के। थैंक यू।